वेलकम टू आवर सीरीज ऑफ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स एंड देयर बेनिफिट्स। तो आज हम बात करेंगे बीटरूट के बारे में। सो बीटरूट इज़ अ वेरी न्यूट्रिशियस वेजिटेबल दैट कैन प्रोवाइड many benefits for children and babies, including improved digestion, brain development and immunity. बीटरूट आपके बच्चों में डाइजेशन बढ़ाने में बहुत हेल्प करता है और आपके बच्चों के ब्रेन डेवलपमेंट में भी काफ़ी हेल्प करता है। बीटरूट किसी भी फॉर्म में अपने बच्चों को खिलाने से उनकी इम्यूनिटी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाती है। तो कमेंट्स में बताइए कि आप अपने बच्चों को बीटरूट खिलाते हैं, और अगर खिलाते हैं तो किस फॉर्म में खिलाते हैं। और इसके और भी बेनिफिट्स को डिटेल्स में जानने के लिए फॉलो करें हमारे पेज को और लाइक, कमेंट एंड शेयर करें इस रील को। आप इसके डिटेल बेनिफिट्स इस रील के कैप्शन में भी पढ़ सकते हैं। टिल दैट टाइम, हैप्पी फीडिंग एंड हैप्पी ईटिंग। थैंक यू।